स्मार्ट टीवी में अगर साउंड ना आए तो इस तरह की जो प्रॉब्लम होती है, टीवी को खोल के मैकेनिक के पास लेके जाने से पहले कुछ सेटिंग है वो टीवी में हमें कर लेनी चाहिए, ताकि हमारी प्रॉब्लम वहाँ पे 90% चांस है कि हमारी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मैं टीवी की वॉल्यूम को 70 तक लेके गया, लेकिन फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो मैं इस वॉल्यूम को यहाँ पे कम कर देता हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा आगे स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिकल सॉल्यूशन में। आशा करता हूँ कि आपसे बहुत ही अच्छे होंगे। तो शुरू करते हैं यह वीडियो। तो सिर्फ हम यहाँ पे एक टीवी का जो रिमोट है इसी की मदद से इस प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। एक बार मैं फिर से वॉल्यूम को यहाँ पे हाई में लेके जाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मैं वॉल्यूम को यहाँ पे धीरे धीरे बढ़ा रहा हूँ, लेकिन फिर भी इसमें टीवी में किसी तरह की कोई आवाज़ इसमें नहीं आ रही है। तो ये जो प्रॉब्लम है सिर्फ एक छोटी सी प्रॉब्लम है, यहाँ पे घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पे जो टीवी का जो रिमोट है इसी की मदद से इस प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ। तो ये फर्स्ट में जो यह देखने वाली बात है, ये जो टीवी का रिमोट है इसमें सेटिंग का जो ऑप्शन है उसे यहाँ पे क्लिक करना है। तो हम टीवी में जो सेटिंग का ऑप्शन है इस रिमोट में उसको यहाँ पे प्रेस करेंगे, और सेटिंग का ऑप्शन प्रेस करने के बाद यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग हमें देखने को मिलेंगी। तो मैं यहाँ पे सेटिंग ऑन करता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसमें बहुत सारी सेटिंग यहाँ पे ऑन है। तो यहाँ से जाना है इसके अंदर साउंड सेटिंग है, उसके बाद स्पीकर सेटिंग। तो यहाँ पे जो स्पीकर वाला है इसको टीवी वाले में जैसे ले जाते हैं तो हमारी आवाज़ आना शुरू हो जाती है। ऑडियो सिस्टम जो हम इससे एक्स्ट्रा ऑडियो सिस्टम लगा के रखते हैं तो उसके लिए ये ऑप्शन दिया जाता है। तो यहाँ पे आप देखें कि जैसे ही हम यहाँ पे स्पीकर पे लेके जाते हैं, जो टीवी स्पीकर है उसमें जाते ही यहाँ पे टीवी का साउंड ऑन हो जाता है। और जो ऑडियो स्पीकर है इसके ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे हमारे टीवी में किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं आएगी। तो ये कुछ सेटिंग है जिसकी मदद से हम अपने इस टीवी के अंदर अगर साउंड ना है तो हम इस सेटिंग का यूज़ करके हम अपने साउंड को वापस ला सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे साउंड नहीं आती है तो सीधा आईसी ख़राब होती है। तो इस तरह की हम यहाँ पे आसानी से घर पे चेक करके अपनी छोटी छोटी जो प्रॉब्लम आती है उनको सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ऑल बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि आने वाली हेल्पफुल वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में। जय हिंद।